ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله برادر عزیز مولانا عمران صاحب محتمم دارالعلوم جامعہ شہابیہ محترم مولانا سجاد صاحب نائب محتمم علماء اکرام طلباء عزیز میرے لیے یہ بڑی خوش قسمتی اور سعادت کا مقام کہ اپنے خاندان کے ایک بزرگ اور ہمارے سرپرست حضرت مولانا محمد علی صدیقی کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ کے اس مدرسے میں ان کے اس ادارے میں حاضری کا موقع اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا اور میں بے حد شکر گزار ہوں ان دونوں حضرات کا کہ انہوں نے مجھے یہ موقع عطا فرمایا کہ میں یہاں حاضر ہوں آپ حضرات سے کہ جو ان کے ساتھ منتسبین میں ان کے متوسلین میں ان کے تلامذہ میں شمار ہوتے ہیں ان آپ حضرات کی نورانی شکلیں دیکھنے کا موقع ملے آپ سے گفتگو کا موقع ملے یہ یقیناً میرے لیے بہت بڑی سعادت کی بات ہے اور مجھے وہ لمحات بھی یاد ہیں کہ جب میں کئی مرتبہ والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ مولانا محمد مالک کاندھلوی علیہ الرحمہ کے ساتھ یہاں حضرت کی خدمت میں ہم حاضر ہوتے تھے اور ابھی میں یہ بات ذکر کر رہا تھا کہ حضرت مولانا محمد علی صاحب اور والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا بڑا عجیب و غریب تعلق تھا والد صاحب عمر میں چھوٹے تھے مولانا سے اور رشتے کے اعتبار سے بھی چھوٹے تھے یعنی بھانجے بنتے تھے والد صاحب ہمارے اور مولانا محمد علی صاحب ماموں تو کسی نے مولانا محمد علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ حضرت آپ بڑے ہیں یا مولانا مالک صاحب بڑے ہیں آپ بڑے ہیں یا مولانا مالک صاحب بڑے ہیں تو حضرت مولانا محمد علی صاحب نے بڑا خوبصورت جواب دیا کہنے لگے بڑے تو وہی ہیں لیکن میں ان کے والد کی شادی میں شریک ہوا تھا یہ مجھے یاد ہے بڑے وہی تو یہ بڑا عجیب و غریب ایک تعلق تھا حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا اور والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا اور ظاہر ہے کہ اس تعلق میں ایک خلوص للہیت اور باہم ایک دوسرے کا ادب اور ایک دوسرے کا احترام کہ وہ والد صاحب کا احترام کرتے تھے اس وجہ سے کہ والد صاحب ایک شیخ الحدیث اور ایک بہت بڑے شیخ الحدیث کے بیٹے اور وہ والد صاحب ان کا احترام کرتے تھے اس لیے کہ وہ رشتے میں بھی اور عمر میں بھی ان سے بڑے اور ان کے بزرگ میرے لیے یہ بڑی سعادت کی بات کہ اس مدرسے میں حاضری کا موقع اور اس ادارے میں حاضری کا موقع ملا وقت زیادہ نہیں ہے بہت مختصر چند ایک چیزیں چونکہ آج موقع ہے تکمیل بخاری اور اس تکمیل پر یہ بات ذرا ذہن میں رکھ لیجئے کہ یہ جو مدارس ہیں یہ جو ادارے ہیں جو اللہ تعالیٰ کا دین
अल्लाह का कलाम, अल्लाह का क़ुरान और अल्लाह के नबी की अहादीस मुबारका और उस क़ुरान और हदीस से निकलने वाले और मुस्तंबत होने वाले मसाइल और उसके उसूल अपने तलबा को पढ़ा रहे हैं और उम्मत की तरबियत कर रहे हैं। ये काम और ये फरीज़ा असल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरीज़ा है और ये हमारे मदारिस उसी सुफ़ा मदरसे के परतो और उसके अक्स हैं। और ये सारे के सारे मदारिस आप यूँ समझ लीजिए कि दुनिया की सारी मसाजिद खाना काबा की बेटियाँ हैं और दुनिया के सारे दीनी मदारिस खाना काबा के बेटे हैं। और खाना काबा का जो मामला है, हक ताला जल्ला शानहु ने खाना काबा की जो सबसे बड़ी खसूसियत बयान फरमाई, वो खसूसियत यह बयान फरमाई कि मन दखलहु काना आमिना, जो इसमें दाखिल हो गया उसको अमन मिल गया। वहाँ तो इंसान तो इंसान, जानवर भी दाखिल हो जाता है तो अमन मिल जाता है उसे। उस हुदूद हरम के अंदर जानवर का शिकार करना भी और जानवर को मारना भी जायज़ नहीं है। हत्ता के फुकहा ने लिखा है कि अगर कोई शख्स हुदूद हरम में कोई जानवर देखे और उसे भगा भगा कर हुदूद हरम से बाहर ले आए, कोई फ़कीर किस्म का शिकारी हो और वो उसको हुदूद हरम में तो शिकार ना करे, उसे भगा भगा कर हुदूद हरम से बाहर लाए और बाहर ला कर शिकार करे, तो ये भी जायज़ नहीं है। तो वो हुदूद हरम ऐसी अमन और सलामती की जगह है और उन हुदूद हरम से और उस खाना काबा से निकलने वाली जो तालीमात हैं, वहाँ पर बरसने वाली जो तजल्लियात और वहाँ पर आने वाले जो अनवार व बरकात हैं, उन तालीमात को, उन अनवार व बरकात को और उन तजल्लियात को उम्मत में फैलाने का और उम्मत को उससे मुजल्ला और मुनव्वर करने का काम ये दीनी मदारिस कर रहे हैं। और इन दीनी मदारिस के अंदर वही काम हो रहा है जिस काम के लिए हक ताला जल्ला शानहु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जैसी हस्ती और शख्सियत को नबी बनाकर भेजा। और जब आपकी नबूवत और रिसालत और उन फ़राइज़ नबूवत को बयान किया तो बड़ा खूबसूरत अंदाज इख्तियार किया, फरमाया लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन, अल्लाह ने बिला शुबा बहुत बड़ा एहसान किया है अहले ईमान के ऊपर। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने अपनी बहुत सी नेमतों का जिक्र किया, चाँद का भी जिक्र हुआ, सूरज का भी हुआ, समंदरों का और पानियों का भी हुआ, ज़मीन और आसमान का भी हुआ, सितारों का भी हुआ, बहुत सारी चीज़ों का, हैवानात का भी जिक्र हुआ। अल्लाह ताला ने बताया कि इन चीज़ों को मैंने तख्लीक़ किया है, तुम्हारे लिए मुसख़र किया है, लेकिन कहीं अल्लाह ने ये नहीं कहा कि मैंने बड़ा एहसान किया तुम पर आसमान बनाकर, मैंने बड़ा एहसान किया तुम पर ज़मीन बनाकर, मैंने बड़ा एहसान किया तुम्हें ज़मीन की पैदावार की सलाहियत देकर। कहीं अल्लाह ताला ने इसको अपना एहसान नहीं बतलाया। अपना एहसान बतलाया जिस नेमत को, वो नेमत क्या है? वो नेमत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज़्ज़त और रिसालत है। उसको फरमाया लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बअथ फ़ीहिम रसूलन मिन। अब ये रसूल करीम क्या करेंगे और वो कौन से फ़राइज़ हैं, वो कौन से मनासिब हैं, वो कौन से उमूर हैं जो ये सर अंजाम देंगे? उन उमूर में सबसे पहला अमर तो फरमाया यतलू अलैहिम आयात ही, कि वो अल्लाह के कलाम की आयात तिलावत करेंगे इनके सामने। इसलिए कि ये जो तिलावत है ना, कुरान करीम हम पढ़ते हैं, हमारे कुर्रा हमें कुरान करीम के पढ़ने का तरीक़ा, उसके कवायद सिखाते हैं जिसे हम कवायद तजवीद कहते हैं, हमें हरूफ के मखारिज बताए जाते हैं कि हरूफ हलकिया ये हैं और हरूफ फ़लाँ ये हैं, हरूफ मद्दा ये हैं, हरूफ कहाँ खींचना है, कहाँ कितना खींचना है, कहाँ एक अलिफ़ के बराबर खींचना है, कहाँ तीन अलिफ़ के बराबर खींचना है, कहाँ पाँच अलिफ़ के बराबर खींचना है, ये सारे कवायद और ज़वाबित पढ़ाए जाते हैं। असल में ये जो तरीक़ा है तिलावत का,
یہ تلاوت کا طریقہ اللہ کا طریقہ ہے. اللہ تعالیٰ فرشتے کے سامنے اس طرح تلاوت کرتے تھے اور فرشتہ پھر اسی طریقے کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اتھر پر اس کو نازل کرتا تھا اور آپ کے سامنے تلاوت کرتا تھا. دیکھیے قرآن حکیم کیا کہتا ہے، لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ ان علینا جمعہ و قرآنہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب فرشتہ آپ کے اوپر وحی لے کر نازل ہوتا تھا اور آپ کے قلب کے کان اسے سن رہے ہوتے تھے، تو آپ اس فکر میں کہ کہیں ایسا نہ ہو کوئی لفظ رہ جائے، کوئی لفظ مس ہو جائے، کوئی لفظ آگے پیچھے ہو جائے، تو آپ فرشتے کے ساتھ ساتھ تلاوت کیا کرتے تھے، اپنی زبان مبارک کو حرکت دیا کرتے تھے. حق تعالی جل شانہ نے منع کر دیا، لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ ان علینا جمعہ و قرآنہ، اور پھر آگے کیا فرمایا، فَإِذَا قَرَأْنَاهُ قَرَأْنَا، ماضی کا صیغہ ہے، ماضی فعل ہے، اور صیغہ کون سا ہے، جمع متکلم. طلبہ بیٹھے ہیں، جمع متکلم کا صیغہ ہے، اور اس کا ہم ترجمہ کیا کریں گے، جب ہم پڑھ رہے ہوں، جب ہم پڑھ رہے ہوں. ہم کون ہیں یہاں، متکلم کون ہے، کلام کون کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ کلام کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کلام کی نسبت اپنی طرف اور اس قراءت کی اور تلاوت کی نسبت اپنی طرف کر رہے ہیں کہ جب ہم پڑھ رہے ہوں. حالانکہ پڑھتا تو فرشتہ تھا، یوں کیوں نہیں کہا کہ فَإِذَا قَرَأَ جِبْرِيل فَاتَّبِعْ قُرْآنَا، یوں نہیں کہا، بلکہ یوں کہا کہ فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَا، اس لیے کہ جبریل امین جو تلاوت کر رہے ہیں وہ اپنی مرضی سے تلاوت نہیں کر رہے، وہ جو تلفظ کر رہے ہیں وہ اپنی مرضی سے نہیں کر رہے، وہ جو الفاظ بول رہے ہیں وہ اپنی مرضی سے نہیں بول رہے، وہ اللہ نے جس طرح انہیں تلفظ کرنے اور تلاوت کرنے کا ڈھنگ سکھایا اس طرح کر رہے ہیں. تو ہمارے یہ مجودین، ہمارے یہ قراء حضرات، ہمارے یہ معلمین تجوید ہمیں اس طریقے سے قرآن کریم پڑھنا سکھا رہے ہیں کہ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے تلاوت کیا تھا، اس طریقے سے فرشتے نے تلاوت کیا تھا، اور پھر اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سکھایا تھا، اور صحابہ نے پھر آگے سکھایا، اور یوں یہ طریقہ آج تک چل رہا ہے، اور آج تک اس سند متصل کے ساتھ ہم اس تلاوت کو پڑھتے ہیں. اسی طرح احادیث مبارکہ ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین، آپ کے ارشادات آج اس طرح محفوظ ہوئے اور امت نے اس احتیاط کے ساتھ انہیں محفوظ کیا اور رکھا کہ آپ یہ سمجھیے کہ ایک تابعی اپنے شاگردوں کے سامنے حدیث بیان کرتے ہیں، ایک تابعی اپنے مثال کے طور پر حضرت عبداللہ ابن عمر کے شاگرد تابعی نافع، وہ بیان کرتے ہیں حدیث اپنے شاگردوں کے سامنے، تو جب وہ کہتے ہیں سمعت عبداللہ ابن عمر عن عمر بن الخطاب قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم او قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اگر نافع کو یہ شبہ ہے کہ عبداللہ ابن عمر نے جب یہ فرمان نقل کیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، تو اس فرمان کو نقل کرنے سے پہلے قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کہا تھا، یا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کہا تھا، اگر یہ بھی شبہ ہے تو اس شبہ کو بھی نافع بیان کر رہے ہیں. اس احتیاط کے ساتھ یہ احادیث مبارکہ جمع ہوئی. میں لاہور میں ایک یونیورسٹی میں، پرائیویٹ یونیورسٹی میں گیا، وہاں حجیت حدیث پر میرا لیکچر ہوا، تو لیکچر کے بعد سوال جواب ہوئے، تو ایک صاحب جو وہاں کے اساتذہ میں سے تھے کہنے لگے کہ آپ نے حجیت حدیث پہ بات کی اور اس میں سند کا ذکر کیا، تو سند کا تو 250 سال کے بعد کچھ پتہ نہیں چلتا کہاں گئی،
मैंने कहा जी ये आपकी लाइल्मी है कि आपको नहीं पता चलता, वरना सनद कहीं नहीं गई है। आप 250 साल की बात कर रहे हैं, 1450 साल होने वाले हैं। उस मजलिस में इत्तफाक से उस यूनिवर्सिटी की जो मस्जिद थी उस मस्जिद के इमाम साहब भी बैठे थे और वो भी वालिद साहब के शागिर्द थे, जामे अशरफिया के फाजिल थे। मैं भी अपने वालिद साहब का शागिर्द। मैंने कहा इस मजलिस के अंदर 20-25 लोग हैं और इन 20-25 लोगों में हम दो लोग ऐसे हैं कि जिन दोनों के पास अपने से लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक एक नई मुतअद्दद सनदें महफूज हैं आज। और मैंने कहा ये पूरी उम्मत में हम दो ही नहीं हैं, लाखों लोग हैं ऐसे कि जो अहादीस पढ़ा रहे हैं और उनसे लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक बेशुमार असानीद जो हैं वो उनके पास मौजूद हैं। ऐसी कोई बात नहीं है कि सनद का आप कुछ पता नहीं चलता। ये एक ऐसा सिलसिलतुज़्ज़हब है, ये ऐसा सिलसिलतुज़्ज़हब है कि इस सिलसिलतुज़्ज़हब की कहीं आपको कोई मिसाल मिलना मुमकिन नहीं है। दुनिया का कोई इल्म ऐसा नहीं है कि जिसमें आप अगर आज से 250 साल पहले के किसी अदीब का जिक्र करते हैं कि वर्ड्सवर्थ ने ये लिखा है या वर्ड्सवर्थ ने ये कहा है, अगर वो लिखा ना जाता और वो छपता ना तो क्या आपके पास कोई सनद थी कि वर्ड्सवर्थ के ने अपने किस शागिर्द के सामने ये बात कही और उसने किस शागिर्द के सामने कही और उसने किस शागिर्द के सामने कही और मेरे सामने ये किस उस्ताद ने कही? किसी कीट्स का, वर्ड्सवर्थ का या किसी माहिर इकोनॉमिक्स का, आज अबू यूसुफ का मामला, अबू यूसुफ से अगर कोई कहे कि साहब अबू यूसुफ ने ये बात कही है तो अबू यूसुफ ने अगर ये बात किताबुल खिराज में लिख दी है तो आपको पता चल गई। अगर किताबुल खिराज में न लिखते तो शायद हमें ये ना पता होता कि अबू यूसुफ ने क्या बात कही। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक एक फरमान के साथ हमारे पास सनद मौजूद है और हम उस सनद से लेकर अपने से लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक उस सनद को बयान करते हैं और उस सनद के साथ उस ताबीर को और उस इबारत को नकल करते हैं। अब अगर फिर भी ये कहा जाए, मैं मलेशिया गया पोस्ट डॉक्टरेट के लिए तो वहाँ मेरा जो प्रोजेक्ट था पोस्ट डॉक्टरेट का वो यही रिसर्च मेथडोलॉजी इन इल्म हदीस। तो उस प्रोजेक्ट को मैंने जो कंक्लूड किया, जो आखिरी फ़िक्रा था वो मैं अर्ज़ कर दूँ। जरह तादील की पूरी तारीख़, उसके मेयारात, उन सारी चीज़ों पर बहस की और बहस करने के बाद मैंने कहा कि कोई भी हदीस काबिल कबूल नहीं है जब तक जरह तादील के इन मेयारात पर न परखी जाए। अगर इन कड़े और सख्त मेयारात पर परखने के बावजूद भी आप ये कहते हैं कि हदीस इज़ नॉट रिलायबल, देन वी हैव टू रिमूव द वर्ड रिलायबल फ्रॉम आवर डिक्शनरीज एंड लिटरेचर। फिर हमें रिलायबल का लफ्ज़ अपनी डिक्शनरियों से और अपने अदब से निकाल देना चाहिए, इसलिए कि अगर हदीस रिलायबल नहीं है तो फिर दुनिया की कोई चीज़ रिलायबल नहीं है। किसी चीज़ के ऊपर रिलायबल का लफ्ज़ जो है उसका इतलाक़ नहीं किया जा सकता, उसको अप्लाई नहीं किया जा सकता, लिहाजा रिलायबल का लफ्ज़ निकाल दें अब ज़बान से। तो हदीस का वो मकाम है और वो दर्जा और वो रुतबा है कि जो अल्लाह ताला ने अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया है और ये उनके ख़ातमुन्नबीयीन होने की, चुनाचे ये फरामीन हम इन तलबा को पढ़ाते हैं, इन इदारों में पढ़ाए जाते हैं और फिर वो तज़किया नफ्स, वो तरबियत अख़लाक़ होता है कि जिस तरबियत अख़लाक़ के नतीजे में हक़ ताला जल्ला शानु फरमाते हैं कि इस तरबियत नफ्स और तज़किया नफ्स से पहले व इन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी ज़लाल मुबीन, बड़ी खुली और सरी गुमराही में ये लोग मुब्तला थे। आज उम्मत को खुली और सरी गुमराही से बचाने वाले ये इदारे हैं, आज उम्मत को खुली और सरी गुमराही से बचाने वाले ये हजरात हैं, ये असातिज़ा हैं, ये मुहद्दिसीन हैं, ये फ़ुक़हा हैं। इन हजरात की कदर कीजिए, इन हजरात की इज़्ज़त और उनका इकराम कीजिए और इनके वजूद को गनीमत समझिए। और ये बात याद रखिए कि ये जो मदारिस है ना,
ये मदारिस हमारी ज़िंदगियां हैं। अल्लाह ताला को जब तक हमारी ज़िंदगी इस दुनिया में मतलूब है, ये मदारिस कायम रहेंगे। और जिस दिन आप देखें कि ये मदारिस ख़त्म होना शुरू हो गए, तो समझ लीजिए कि अल्लाह ताला को हमारी ज़िंदगी अब यहाँ से ख़त्म करना मकसूद है। ये मदारिस हमारी ज़िंदगी हैं, लिहाजा इन मदारिस की कदर कीजिए, इन मदारिस में पढ़ने और पढ़ाने वालों की कदर कीजिए, इनकी इज़्ज़त और इनके इकराम को मलहूज रखिए। और आज जो लोग इस मरहले से गुज़र रहे हैं, उलमाए दीन बन रहे हैं, बुखारी का ख़त्म और उसकी तकमील और सहाय सित्ता की तकमील के की सआदत से बहरामंद हो रहे हैं, बहुत बड़ी सआदत हासिल कर रहे हैं कि उलूम नबविया के अमीन बन रहे हैं। और उनके लिए जो मेरी नसीहत है वो ये है कि जो आखिरी हदीस है जिसको इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने नकल किया, वो अबू ज़ुरा राज़ी से मनकूल है। अबू ज़ुरा राज़ी उसकी सनद के अंदर मौजूद है। और अबू ज़ुरा राज़ी बहुत बड़े मुहद्दिस हैं। अबू ज़ुरा राज़ी के मुतालिक तज़किरा निगारों ने लिखा है कि बीमार थे, बड़ी तकलीफ़ में थे, शागिर्दों को जमा किया और कहा कि मैं हदीस पढ़ाऊँगा। शागिर्द आ गए, जमा हो गए, सनद तिलावत की, और सनद तिलावत करने के बाद कहा, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله। इतनी बात कही और खामोश हो गए। तलबा ये समझे कि शायद नकाहत और ज़ौफ़ बहुत ज़्यादा है, बीमारी बहुत ज़्यादा है, शायद कुछ देर इस्तराहत करके फिर आगे बोलेंगे। जब खासी देर गुज़र गई और ना बोले, तो फिर तलबा करीब गए, एक तालिबे इल्म करीब गया, देखा तो पता चला कि आपकी रूह तो परवाज कर चुकी है, आप इंतकाल फरमा चुके हैं। तो उनके शागिर्दों ने, उनके तलामिज़ा ने लिखा कि उनका काम था قال لا من كان آخر كلامه لا إله إلا الله के अपना आखिरी कलमा और आखिरी गुफ्तगु, आखिरी बात لا إله إلا الله कर दें, ये उनका काम था। दखल अलजन्ना का काम मलाए आला का था, वो मलाए आला ने कर लिया। तो इस इल्म हदीस को इस तरह से अपना गहवारा बना लीजिए, इसके साथ अपना ऐसा मजबूत ताल्लुक पैदा कर लीजिए और ज़िंदगी के आखिरी लम्हे तक उस ताल्लुक़ को कमज़ोर न पड़ने दीजिए। ज़िंदगी के आखिरी लम्हे तक उस ताल्लुक़ को कायम रखिए, इस इल्म से भी ताल्लुक़ कायम रखिए। और जिन लोगों ने आपको ये इल्म पढ़ाया और सिखाया, उन असातिज़ा से भी ताल्लुक़ कायम रखिए, इस इदारे से भी ताल्लुक़ कायम रखिए कि जिस इदारे ने आपको तालीम किताब व हिकमत और तज़किया ए नफ्स की दौलत, वो दौलत के जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को दी, वो दौलत आपको अता की, उस दौलत के आप वारिस बन रहे हैं। तो इस मदरसे से, इस इदारे से, इन उलूम से अपने ताल्लुक़ को कभी ज़र्रा बराबर भी कमज़ोर ना होने दीजिए। और ये बात याद रखिए कि ये अल्लाह के उलूम हैं, अल्लाह के नबी के उलूम हैं, हम इनकी ज़रूरत नहीं हैं, ये हमारी ज़रूरत है। ये ना समझिएगा कि हम इनकी ज़रूरत हैं, हम ये हमारी ज़रूरत हैं। अगर हम इनसे ताल्लुक़ कायम नहीं रखेंगे, ये हमसे रुख्सत हो जाएंगे। और इससे बढ़कर बदबख्ती और कोई नहीं होगी कि अल्लाह ताला ने एक सआदत दी और वो सआदत अल्लाह ताला छीन ले और अल्लाह ताला हासिल कर ले और अल्लाह ताला उसको उस सआदत से महरूम कर दे बंदे को। इससे बढ़कर बदबख्ती और कोई नहीं हो सकती। हक ताला जल्ला शानहु हमें इन उलूम से सही और गहरा ताल्लुक़ नसीब फरमाए, अहादीस नबविया से ताल्लुक़ नसीब फरमाए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की हिम्मत और तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।